अगर आपको लगता है कि हमारा कफ जाम हो गया है, आपको खांसी आ रही है, जम गया है कफ आपके फेफड़े में, तो आप इसको लीजिए, क्योंकि ये आपके कफ को निकाल देती है। और ये जो बच्चों के लिए नहीं होता है, इसको बड़े लोग ही यूज करें, क्योंकि इसमें थोड़ा सा केमिकली होता है ये। और ये इस प्रकार से होता है इसमें। अगर आपको ज़्यादा खांसी आ रही है तो आप इसको डॉक्टर की सलाह से ले सकते हैं, और आपको लग रहा है तो आप अपने आप भी ले सकते हैं इसको। इस प्रकार से ये काम करती है। आप हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट जरूर करें। इसका नाम है रेस्पिरा।